नुआपड़ा पुलिस सांबादिक सम्मिलनी नुआपड़ा पुलिस को मिली बड़ सफलता। नुआपड़ारू अहमदाबाद और चंडीगढ़ पर्यंत नकली कप सिरप कारबार चेर लंबी। ए घटना नुआपड़ा पुलिस दुई अभियुक्त 38 वर्षीय भवेश जीवाजी और 28 वर्षीय सुमित कुमार को गिरफ्त कर कोर्ट चालान करिछि। भवेश को घर 63 कार्टून कप सिरप जबत होइछि, जार अनुमानिक मूल्य 12 लाख होबो बोली नुआपड़ा एसपी विनीत अग्रवाल एक सांबादिक सम्मिलन में सूचना दैछन्ते। गत 22/1/2020 आमे गोटे केस करथिलु जो आमे पाखापाखी मोर देन 8000 बॉटल्स ऑफ कप सिरप सीज करथिलु। से केस रो फर्दर इन्वेस्टिगेशन करला बेल को आमे को जना पड़ला जे सुमित कुमार बैठारू और संजय कुमार जोशी दुईटा लोकों संगे कांटेक्ट करते। जड़े हेले भावेश जीवानी से ही इज बेस्ड इन अहमदाबाद एंड आउ गोटे लोक हेले सुमित कुमार जो कि बेस्ड अच्छा चंडीगढ़ रे। से तांको संगे प्लानिंग करी से मानकु पैसा पठे कि श्री भावेश जीवानी तांकु इलीगल कप सिरप सप्लाई करते और सुमित कुमार तांकु फेक स्टिकर और लेबल गुरा तांकु सप्लाई करते। भावेश जीवानी ये माल को ट्रांसपोर्ट द्वारा रायपुर पर्यंत पठाउथिले और रायपुर रु प्रकाश कुकरेजा तांको ट्रांसपोर्ट हेल्प रे रायपुर रु कोमना पर्यंत ताको ट्रांसपोर्ट करुथिले। ए बाबत रे हमर दुईटा टीम गठित हेइथिला। दुईटा टीम गोटे टीम अहमदाबाद जाइथिला और गोटे टीम चंडीगढ़ जाइथिला एंड सेठी से माने दुईटा जाको अक्यूज को नैप करिबारे सक्सेसफुल हेले। एंड जते बेले अहमदाबाद रे भावेश जीवानी रो प्रीमाइसेस को सर्च करला गला सेठी अराउंड 63 कार्टून्स ऑफ कप सिरप फर्दर आउ जबत करा गई जो अराउंड 9450 बॉटल्स ऑफ कप सिरप अच्छी। प्राइमा फेसी आमको जहाँ आमर इन्वेस्टिगेशन कहूँ कि भावेश जीवानी पाखे किसी भी ड्रग लाइसेंस नहीं टू प्रोड्यूस एनी ऑफ दिस कप सिरप्स, सो दे विल बी फॉरवर्डेड टू जुडिशियल कस्टडी। एमानंको विरुद्ध रे दफा 456, 468, 471, 120 ख एनडीपीएस एक्ट 27 ख 28 ड्रग्स एवं कस्मेटिक एक्ट रे एक मामला रुजु करी कोर्ट चालान करा जायछि। ए सांबादिक सम्मेलन रे नुआपड़ा आईएसी आदित्य महाकोट, एएसपी सुनील आचार्य, एसडीपीओ प्रशांत पटनायक उपस्थित थिले। नुआपड़ारू जितेंद्र पौड़ को रिपोर्ट, ओडिशा टाइम्स।